इस गाने को सुनने की एक शर्त है कि थोड़ी सी तन्हाई के साथ थोड़ा सा गम हो, हाथ में उसकी तस्वीर, तब जाके आप इस गाने का लुत्फ उठाएंगे। खता हो गई मुझसे, कहा कुछ नहीं तुमसे, इकरार जो तुम कर पाते तो दूर कभी ना जाते, कोई समझे न पीर पराई।